बिया का मिशन ही ये होता है कि तबलीग करते रहें, लिहाजा लूतम दावत देते रहे लेकिन दावत के नतीजे में कौम का रद्द अमल क्या था? अल्लाह ने इसका भी किया है की अल्लाह का आजाब ले आ अगर तू सच्चा है इस्लाम दुश्मन और काफिर कौमों का जवाब यही होता है कौम आद और कौम समूद ने भी यही जवाब दिया था दूसरी आयत में है लूत ने उन्हें हमारी पकड़ से डराया, यानी उन्होंने कहा ए कौम अल्लाह की पकड़ से और अजाब से बच जाओ मोहतात हो जाओ उसकी लाठी बे आवाज है लेकिन वो डराने वालों से भी झगड़ते ही रहे एक और आयत में अल्लाह फरमाते हैं और उनकी कौम से कोई जवाब न बन पड़ा बजुज इसके के आपस में कहने लगे कि इन लोगों को अपनी बस्ती से निकाल दो ये पाकबाज बनने की कोशिश करते हैं चूंकि ये सब के सब लोग फहाशी उरियानी बेहयाई बेगैरती फिस्को फजूर और बदकारी में मसरूफ थे इनके नजदीक पाकिजगी इख्तियार करना बेमाना काम बन चुका था लूत अलैहिस्सलाम और उनकी बेटियों के अलावा कोई शख्स पाक न था सब के सब गिलाजत में डूबे हुए थे चुनाचे उन्होंने लूत अलैहिस्सलाम को अपनी बस्ती से निकाल बाहर करने का फैसला किया कहने लगे ऐ लूत अगर तू अपने इस वाज नसीहत से बाज ना आया तो जरूर तुझे निकाल दिया जाएगा इस पर लूत ने फरमाया मैं भी तुम्हारे इस घिनावने अमल से बेजार हो चुका हूँ चुनाचे लूत अलैहिस्सलाम उस मौके पर वहाँ से निकल आए और अपने रब से यूं दुआगो हुए ऐ मेरे परवरदिगार मुझे और मेरे आहल को इनके अमल से बचा ले और नजात अता फरमा कितनी ही आयत में है कि इन लोगों ने लूत अलैहिस्सलाम को बस्ती से निकालने का अजम कर रखा था और अलैहिस्सलाम इस पूरी बस्ती में बेयारो मददगार थे वहाँ उनका कोई खानदान तो था नहीं लिहाजा घर में ही बैठे रहे दुआ करते रहे इस फसादी कौम के खिलाफ मेरी मदद फरमा इस दुआ से इस कौम की एक और खसलत मालूम हुई और वो ये कि वो फसादी भी थे सो अल्लाह ने दुआ कबूल फरमाई फरिश्ते भेजे जिब्राइल मिकाइल और मलकुल मौत और बाज रिवायात के मुताबिक इसराफील को भी इनके साथ भेजा गया वो सबसे पहले इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास आए ताकि उन्हें इसहाकाम की बिशारत दें आखिरकार यहाँ से फरिश्तों ने सदूम का रुख किया ये फरिश्ते वहाँ नौजवान लड़कों की सूरत में पहुंचे उनकी टोलियों के पास से गुजरे ताकि उन्हें आजमा लिया जाए उन पर गुजत कायम हो जाए मतलब ये कि अल्लाह ताला ने फरिश्तों से कहा था कि उन लोगों को उस वक्त तक हलाक न करना जब तक कि उनके नबी को उन पर इल्ज़ाम लगाते न देख लो चुनाचे ये फरिश्ते नौजवान और खूबरू लड़कों की सूरत में बस्ती के किनारे पहुँच गए लूत अलैहिस्सलाम की एक बेटी बस्ती से बाहर किनारे पर रहती थी जब उसने उन्हें देखा तो डर गई उसने सोचा हमारी कौम के लोगों ने अगर इन्हें देख लिया तो जरूर इनसे बुराई करके रहेंगे इसलिए वो अपने वालिद लूत अलैहिस्सलाम की तरफ दौड़ी उनके पास पहुंचकर कहने लगी मैंने चंद नौजवान लड़कों को देखा है और मैं उनके बारे में खौफजदा लूत अलैहिस्सलाम जल्दी से उनकी तरफ आए आए उनसे पूछा आप कैसे हैं उन्होंने बताया हम आपके मेहमान हैं लूत अलैहिस्सलाम चाहते थे उन्हें बाहर ही से दूसरी तरफ रवाना कर दें। लेकिन जब उन्होंने कहा कि हम मेहमान हैं तो वो उन्हें जाने के लिए न कह सके चुनाचे उनसे बोले अल्लाह की कसम जमीन की पुष्ट पर इससे खबीस और गंदी कौम हमने नहीं देखी और न ही किसी के बारे में ऐसा मालूम हुआ आपने दोबारा सहबारा और फिर चौथी बार भी उनसे यही बात कही ताकि उन नौजवानों को हालात का इल्म हो जाए वो भांप लें, लेकिन वो तो फरिश्ते थे और लूत अलैहिस्सलाम की कौम के खिलाफ गवाही तलाश कर रहे थे आखिर लूत अलैहिस्सलाम उन्हें अपने घर ले आए उन्हें बिठाया लूत म की बीवी काफिर थी और कौम के साथ थी वो बाहर गई और उसने लोगों को बताया कि उसने लूत अलैहिस्सलाम के घर में ऐसे खूबसूरत चेहरों वाले नौजवान खूबसूरतों कि जमीन पर आज तक उन जैसे कहीं नजर नहीं आए ये सुनते ही वो सब लूत अलैहिस्सलाम के घर की तरफ लपके कुरान करीम में आता है लोग जल्दी से उसकी तरफ लपके और वो इससे पहले फहाशी के आदि बन चुके थे एक जगह अल्फाज है शहर के लोग खुश होते हुए आए वो इस हद तक फासिक और फाजर बन चुके थे कि खुश होते हुए वहाँ आए ताकि उन खूबसूरत लड़कों से लज्जत हासिल कर सके ये घर के सामने पहुंच गए तो लूत सलाम उन्हें रोकने के लिए घर से निकले उनसे फरमाया ए मेरी कौम तुम्हारी ख्वाहिश के लिए मेरी बेटिया मौजूद है यानी कौम की औरतें मौजूद है नबी कौम का बाप होता है उसकी बीवियां कौम की माए और कौम की औरतें उसकी बेटियां शुमार होती है, जैसा में आता है। कहने लगे, ए मेरी, मेरी ये बेटियां तुम्हारे लिए पाकिजगी का बायस है लिहाजा अल्लाह से डरो और मुझे मेरे मेहमानों के बारे में रुसवा न करो क्या तुम में कोई भला शख्स मौजूद नहीं आपकी बात के जवाब में उन्होंने क्या जवाब दिया पुराने मजीद में आता है कहने लगे लूत तू जानता है तेरी बेटियों यानी कौम की औरतों से हमें कोई सरोकार नहीं हम जो चाहते हैं तुम्हें खूब मालूम है लूत कहने लगे काश मेरे पास कोई कुत होती या मैं किसी मजबूत पनाह में होता लूत अलैहिस्सलाम के पास कुछ भी तो नहीं था सिर्फ उनकी अपनी बेटियां उन पर ईमान लाई थी यहाँ तक कि उनकी बीवी भी काफिर थी अब उन लोगों ने घर में दाखिल होने की तैयारी कर ली उधर लूत अलैहिस्सलाम ने अपने तीनों मेहमानों की तरफ देखा आप उनके लिए फिक्रमंद थे लेकिन वो ये देखकर हैरान हुए बगैर न रहे कि वो तीनों बिल्कुल बेफिक्र बैठे थे उस वक्त की कैफियत अल्लाह ताला ने पुराने मजीद में यूं बयान फरमाई है लूत कहने लगे, तुम लोग तो कुछ अनजान से मालूम हो रहे हो इस पर वो कहने लगे हम तो तेरे पास वो फैसला लाए हैं जिसमे इस कौम को शक था और हम तेरे पास हक लेकर आ चुके हैं और बेशक हम सच्चे हैं सूरतुल अनकबूत में अल्लाह ताला फरमाते हैं फरिश्तों ने कहा एलूत न डर और गम नखा यकीन हम तुझे और तेरे अहल को सिवाय तेरी बीवी के नजात देंगे वो पीछे रह जाने वालों में से होगी हम इस बस्ती वालों पर इनके गुनाहों के सबब आसमान से अजाब नाजिल करने वाले हैं उन्होंने ये भी कहा कहने लगे एलूत हम अल्लाह के भेजे हुए फरिश्ते हैं ये लोग तुझ तक न पहुंच पाएंगे यानी तुझे तकलीफ नहीं पहुंचा सकेंगे फिर उनमें से एक शख्स ने अंदर दाखिल होने की कोशिश की जिब्रील उठे उन्हें एक ऐसी जरब लगाई कि तमाम के तमाम ओंधे हो गए इस बारे में अल्लाह का फरमान है उन्होंने लूत को उसके मेहमानों के बारे में फुसलाने की कोशिश की तो हमने उनकी मिटा डाली अल्लाह तूरतल कमर में फरमाते हैं बस मेरा आजाब और डराना चखो वो धमकियां देने लगे और वापस जाते हुए कहने लगे, हम तुझसे कल निबट लेंगे उन्होंने सजा महसूस भी कर ली लेकिन फिर भी तोबा न की उस वक्त फरिश्तों ने कहा यकीनन उनके वादे का वक्त सुबह का है और क्या सुबह बिल्कुल करीब नहीं सुबह तक उन्हें मोहलत मिल गई फरिश्तों ने कहा एलूत अपने आहल को रात के हिस्से में लेकर निकल जा और उनके पीछे पीछे तू चल और तुम में से कोई पीछे मुड़कर न देखे और जहां तुम्हें हुक्म हो चले जाओ और हमने उसे वो फैसला सुना दिया कि सुबह होते ही उस कौम की जड़ काट दी जाएगी चुनाचे लूत अलैहिस्सलाम निकल खड़े हुए उनके साथ उनकी सिर्फ दो बेटियां थी वो बस्ती से निकल गए फिर सुबह हुई रोशनी फैलने लगी तो अजाब आ गया ये अजाब कैसा था जिब्रील अलैहिस्सलाम आए अपना पर जमीन के नीचे दाखिल किया इस मुकम्मल बस्ती को उखेड़ा और आसमान की तरफ उठा कर ले गए कहा जाता है कि फरिश्तों ने इस बस्ती के मुर्गों की अजान और कुत्तों के भौंकने की आवाजें सुनी और लोगों ने फरिश्तों की तस्वीर सुन ली जिब्रील अलैहिस्सलाम ने एक चीख मारी सब बुझी हुई आग की तरह हो गए फिर मुकम्मल बस्ती को पकड़ कर उल्टा दिया हर एक के लिए आसमान में पत्थर तैयार था बहरहाल इसको जमीन पर दे मारा अल्लाह ताला सूरह हूद में फरमाते हैं बस जब हमारा हुक्म आया तो हमने उसका ऊपर वाला हिस्सा नीचे किया और उन पर कंकरीले पत्थर बरसाए जो तह बतह थे तेरे रब की तरफ से निशानदार थे और वो उन जालमों से कुछ दूर नहीं थे सूरत हिजर में अल्लाह फरमाते हैं रोशनी होते ही उन्हें बड़े जोर की चीख ने पकड़ लिया फिर हमने उसका बुलंद हिस्सा नीचे किया और उन पर कंकर वाले पत्थर बरसाए सूरत उस शुआरा में अल्लाह फरमाते हैं और हमने उन पर एक खास किस्म का मी बरसाया बस बहुत ही बुरा मी था जो डराए गए हुए लोगों पर बरसा ये माजरा भी सरासर इबरत है इनमें से भी अक्सर मुसलमान न थे बेशक तेरा परवरदिगार वही है गलबे वाला मेहरबानी वाला सूरत उन नज्म में अल्लाह फरमाते हैं और उसने उल्टाई हुई बस्तियां गिरा दी फिर उनको उस चीज से ढांपा जिससे भी ढांपा मतलब ये कि उन पर पत्थरों की बारिश बरसाई बस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों में झगड़ोगे ये शख्स भी पहले डराने वालों की तरह एक डराने वाला है इस तरह ये बस्ती सदूम बाहर मुर्दार के इलाके में तहस नहस हो गई और इसके आसार और निशानात तक के लिए छोड़ दिए गए हैं इन निशानात को इसीलिए बाकी छोड़ा गया है कि सारा जहान उनको देखकर इब्रत इबरत पकड़े फहाशियों से बाज आ जाए ख़ास तौर पर सबसे बड़ी फहाशी जो कौम लूत का अमल था उससे बाज आ जाए